डॉक्टर साहब पुरानी खांसी का इलाज बता दें। मेरे मोहतरम भाइयों, जितनी मर्जी पुरानी खांसी हो, 3 काम करो। पहला काम, लंबा सजदा करो, लंबा सजदा करो। दूसरे नंबर पे एक दवाई बनाओ, 1 गिलास पानी लो, 10 बादाम, 10 छुहारे, 2 चम्मच गुड़ और 1 चम्मच हल्दी, इसको ग्राइंड कर लो। छुहारों की गुठली निकाल के उसको पानी में ग्राइंड कर लो। जब ये सारी चीजें पानी बन जाएं, इसको चूल्हे पे रख के मिट्टी पे बर्तन में हल्की आंच पे इतना पकाओ कि 1 गिलास आधा रह जाए। मेरे मोहतरम भाइयों, ऐसे ऐसे लोगों ने मुझे बताया जो कहते हैं 40-40 साल पुरानी खांसी थी, डॉक्टर साहब आपकी ये दवाई 1 दफा 2 दफा बनाई, अल्हम्दुलिल्लाह खांसी 100% ठीक हो गई। अल्लाह से दुआ करते हैं